अमूमन यूपीएस सेट किया जाता है ये वॉशरूम है ओपन ड्राइवर कर, के लिए ये भी सर्वेंट पर तो ये ड्राइंग रूम का ओपन डोर है बाहर से ही ये मेन एंट्रेंस डोर है अब कंस्ट्रक्शन का मैार बहुत आला है माशाल्लाह ये सेल्फ रेजिडेंस के लिए घर बनाया गया है चौबीस बाय चौबीस की टाइल लगी हुई है वॉल शीट का काम हुआ हुआ है सीलिंग हुई, हुई हुई है यह एक्सटर्नल वॉल दी हुई है विंडो भी दी, दी हुई है एसी का पॉइंट भी दिया हुआ है ये बारह बाई तेरह या तेरह बाई बारह का ड्राइंग रूम है इसी तरह से अंदर चलते हैं ये मेन एंट्रेंस डोर से ये टीवी हॉल मेन एंट्रेंस है टीवी हॉल का व्यू है ये गेस्ट बेड है ये दस बाई दस का बेडरूम है गेस्ट बेडरूम है ये एग्जॉस्ट फैन की जगह दी हुई है इसी का पॉइंट दिया हुआ है दो बाय दो की टाइल लगी हुई है ये टीवी हॉल है टीवी हॉल माशाल्लाह कशादा दिया हुआ है कबर्ड बनी हुई है एलईडी का फ्रेम बना हुआ है इसके साथ में किचन है और यह प्रेयर रूम बना हुआ है साथ में यह एक मुनफरद चीज दी हुई है इन्होंने जो कंस्ट्रक्शन किया माशाल्लाह कंस्ट्रक्शन का म्यार बहुत आला है काम ये सेल्फ रेजिडेंस के अतबार से किया हुआ है बिल्डर का नहीं हुआ हुआ, हुआ। ये आप देख सकते हैं बिल्डर ये खर्चा नहीं करता उसमें तो पैसे बचाने होते हैं ये हमारे दोस्त हैं बड़े भाई हैं बहुत प्यारे बड़ा अच्छा रिलेशन है हमारे इनके साथ इन्होंने घर बनाया था तो ये बिजनेस में कोई डेवलपमेंट करना चाह रहे हैं जिसकी वजह से ये घर सेल कर रहे हैं कहते पेन फील होती है ये घर सेल नहीं करना चाहते थे लेकिन बस वो अब तब्दीली हुकूमत के दावे जो थे वो धरे के धरे रह गए हैं कारोबारी कम्युनिटी सारी ही परेशान है अभी ये कह रहे हैं जी खान साहब के जी 2023 में भी हमारी बारी है अगर इनकी बारी होगी तो फिर अल्लाह खैर करे फिर लगता है हम लोगों को पाकिस्तान छोड़ना पड़ेगा ये वॉल शीट का, का काम किया हुआ है कबड़ बनी हुई है एक्सटर्नल वॉल नजर आ रही है बाहर एग्जॉस्ट फैन भी दिया हुआ है सीलिंग हुई हुई है लाइट्स लगी हुई है ऊपर एसी का पॉइंट भी इसी साइड पे दिया हुआ है है ये अटैच वॉशरूम सात बाई आठ का वॉशरूम है सेवन बाई एट का कंप्लीट फिटिंग हुई हुई है वॉशरूम की इसमें तो मोड़ भी लगा हुआ है फ्लश भी लगा हुआ है डबल सेट लगा हुआ है और कंप्लीट फिटिंग हुई हुई है साढ़े सात मतलब के घर में सेम भी दिया हुआ है तीन गाड़ियों का पोर्च भी है ड्राइंग रूम भी है गेस्ट बेड भी है ये ये सेम वैसे वैसे ही ही जैसे वो बेडरूम बेडरूम था, वॉल शीट का काम हुआ हुआ है विंडो बनी हुई है इसी तरह से एक्सटर्नल विंडो दी हुई है सेम की तरफ और ये वॉशरूम है वॉशरूम सेम वैसे ही ऐसे भी डबल सेट लगा हुआ है कमोड और फ्लश दोनों लगे हुए हैं कंप्लीट फिटिंग हुई हुई है एग्जॉस्ट फैन डबल दिया हुआ है एसी का पॉइंट दिया हुआ है पर्दा हटाएं तो पीछे फ्रेश एयर का डे लाइट का पूरा इंतजाम है इस घर में विदाउट लाइट्स बिल्कुल डे टाइम में आपको लाइट ऑन करने की जरूरत नहीं रहती ये एक्सटर्नल बैक साइड पे आके ये डक दिया हुआ सहन दिया हुआ ये वॉशिंग एरिया है सहन में मार्बल लगाई हुई है अब ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर के लिए चलते हैं वापस हम पोर्च में आ गए हैं पोर्च से अब हम अब की स्टेयर्स लेंगे ये तीन फीट की सीढ़ी है अपर पोर्चन के लिए लोहे की ग्रिल लगी हुई है स्टेयर्स कवर्ड है पर पोर्शन की कुछ सीढ़ी की शादा दी हुई है सामान वगैरह लगाने के लाने के लिए कोई टेंशन नहीं होगी ये ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर में आए फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर पे जाने के लिए स्टेयर्स दी हुई हैं। ये एलिवेशन का व्यू है ये फर्स्ट फ्लोर में ड्राइंग रूम के ऊपर सेम वॉल वॉल पर वाल है इस घर में कालम नहीं दिया हुआ वॉल वॉल पर दी हुई है सेम वैसे ही जैसे छोड़े हुए थे वही छत पर स्पेशल दीवारें नहीं कर, खड़ी की हुई जैसे लोग कर लेते हैं बीम डाल के बगैर या बीम डाल के दीवारें खड़ी कर लेते हैं ये दीवार पर दीवार है ये वॉशरूम में थोड़ा डिफरेंट टच दिया है पोर्शन वाइज सेपरेट किया हुआ लगा हुआ है ये ड्राइंग रूम के ऊपर सेम साइज का बेडरूम है कबर दी हुई है एसी का पॉइंट दिया हुआ है सीलिंग हुई हुई है घर में किसी किस्म की कोई कमी नहीं छोड़ी हुई सेल्फ रेजिडेंस के लिए कंस्ट्रक्शन की गई है ये मेन एंट्रेंस डोर है ये अपर पोर्शन में जो बेडरूम दिखाया है इसे आप ड्राइंग रूम भी बना सकते हैं अपर पोर्शन का पोर्शन वाइज ये घर रेंटेड हो जाए तो साठ से सत्तर हजार रुपए तक रेंट दे सकता है ये नीचे भी बेडरूम था सेम उसी साइज का ये बेडरूम है ये स्टडी रूम बनाया हुआ है इन्होंने बच्चों का ये लाइट्स ऑन की हैं बिजली नहीं थी पहले अब लाइट आ गई है ये टीवी हॉल का व्यू है माशाल्लाह बहुत अच्छी सेटिंग की हुई है घर के भाईजान ने घर जब बनता है तो बड़ी मुश्किल से बनता है ये, ये कुछ किचन के ऊपर किचन है सेम जैसे ऊपर था ये वेंटी लगाई हुई है ये पीछे डक दिया हुआ है ये नीचे से आ रहा है ये अपर पोर्शन का मास्टर बेड है वॉल शीट का काम हुआ है कंप्लीट में कबर्ड बनी हुई है ड्रेसिंग बनी हुई है एसी का पॉइंट दिया हुआ है इसमें भी सेम की तरफ विंडो दी हुई है इस घर में वेंटिलेशन का निजाम बहुत अच्छा है ये अटैच वॉशरूम है तमाम वॉशरूम जितने भी हैं सब में डबल सेट लगा हुआ और है फ्लश दोनों लगे हुए हैं वॉश बेसन भी लगा हुआ है घर मुकम्मल हवादार और रोशनी वाला है मुकम्मल रोशनी है घर में दोनों साइड पे जिधर भी चले जाए आप बगैर आप लाइट्स ऑन किए हुए कम्प्लीटली ये सीहन है कूलर लगा हुआ है नीचे जो आपको विंडो दिखाई भी थी बेडरूम में वो ये कूलर का सिस्टम दिया हुआ है वायरिंग दी हुई है ये वॉशिंग एरिया है वॉशिंग मशीन सेट की हुई है फर्स्ट फ्लोर पे आए थे फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर पे जा रहे हैं स्टोर का काम भी लिया हुआ है थोड़े हेजिटेट हो रहे है भाईजान ये कवर किया हुआ है सिक्योरिटी के लिए कैबिन बनाकर ये अपर पोर्शन की वॉल है टैंकी वहीं दी हुई है इसी के साथ वीडियो का अख्ताम करते हैं इस घर की डिमांड कर रहे हैं जी एक करोड़ साठ लाख रुपये सामनेगोशियेबल है थोड़ी बहुत कमी पेशी हो जाएगी ये सेल्फ रेजिडेंस के लिए घर बना हुआ है बिल्कुल भी बिल्डर वाला कोई टच नहीं है इस घर में बहुत दिल से काम किया हुआ है इसी के साथ वीडियो का इंतजाम करते हैं अपना ख्याल रखें फिर महान ला